कुछ दिन पहले मैंने दिखाया था आपको 7x7 रूबिक्स क्यूब। आज की वीडियो में मैं दिखाने वाला हूँ 5x5 रूबिक्स क्यूब। इसमें 5 लेयर होती हैं। तो आज की वीडियो में मैं इसके 3x3 स्टेज को सॉल्व करने वाला हूँ। नहीं यार, इसको यार पूरा स्क्रैम्बल करके सॉल्व करते हैं। स्क्रैम्बल ठीक ठाक हो चुका है। अगर मैं करने वाला हूँ इस पर सॉल्व। फाइनली सारे सेंटर सॉल्व हो चुके हैं। क्यूब पॉप हो चुका है। फाइनली जुड़ चुका है क्यूब। पैरिटी आ चुकी है। और ये सॉल्व। वीडियो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना।